बंधुगण आज मु आपंक एमती एक घरोई उपचार बनई देखेबी जार केवल थरे मात्र सेवन द्वारा आपणक काश भली समस्या सबुदिन दूर हो छोटू आरंभ करी बड़ बुढ़ा समस्तंकर काश भली समस्या सबुदिन दूर हो आज उपचार बनवा बहुत सहज अटे एवं यह एते चमत्कारी अटे जहाँ आपणकर काशजनित समस्या को सबुदिन दूर करिथाए। तेबे चलतु जानिबा एही उपचार को आपण केमिति बनेबे एवं आपण एहार सेवन केमिति करिवे। किंतु ता पूर्व मु आपण मानक कहि रखिबि जे आपण माने जे हम चैनल को सब्सक्राइब करना तेबे तळे थिबा सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करी हम चैनल को सब्सक्राइब कर नियंतु एवं पाखते नोटिफिकेशन बेल पर निहाती क्लिक करंतु। या द्वारा हम जो नूतन वीडियो अपलोड करू ता नोटिफिकेशन आपण माने प्रथम पाई परिबे एवं हम चैनल माध्यम रो बहु किछि शिखण जिंस आपण माने सिखिबा को पाइबे। बंधुगण एही उपचार को बनिया पई आपण को प्रथम सामग्री रो आवश्यकता पड़िबो ताहा अटे अदा। अदा बा जिंजर समस्त रोषे घर बहुत सहजरे मिल जाए। प्रथमे आपण एमिति खंडी अदा नहीं ताहार चोपा को छड़ाई दियंतु। बंधुगण अदारु चोपा छड़ाई सारा परे आपण ताहार एमिति 4 रु 5टी पीस बनातु। देखंतु बंधुगण मु 5टी पीस अदार करिनेली। एबे आपणकर प्रथम सामग्री प्रस्तुत। बंधुगण द्वितीय सामग्री आपण को एथि पय आवश्यक ताहा अटे लवंग। बंधुगण एमिति फूल लागिथिबा लवंग 4 रु 5टी नियंतु। तृतीय सामग्री आपण को एथि पय आवश्यक 10टी गोलमरीच। बंधुगण गोलमरीच एवं लवंग आपण रोषे घर आपण को बहुत सहजरे मिल जिवो। तेबे बंधुगण एही 3टी सामग्री आपण को एथि पय आवश्यक। तेबे एबे चलंतु जानिबा नेक्स्ट प्रोसेस विषय रे। बंधुगण प्रथमे आपण एक रोटी सेका तावा गैस रे बसांतु। एबे आपण सेथिरे लवंग एवं गोलमरीच को पकई भाजी नियंतु। बंधुगण एहाकू आपण सेते पर्यंत भाजंतु जेते पर्यंत एहा कला न पड़ी जिवो सेते पर्यंत आपण एहाकू भाजी नियंतु। देखंतु बंधुगण गोलमरीच एवं लवंग कला पड़ी एथिरु धुआं बाहरिबा को लागिलाणी। एबे आपण एहाकू एक पात्र को काढी नियंतु। एबे बंधुगण आपण गैस को बंद कर दियंतु। तावा हमर गरम अछि सेही गरम तावा रे आपण पूर्वरु काटी रखितिबा अदा को एही परि भाबे पकांतु एवं एहाकू मध्य हल्का सेकी नियंतु। बंधुगण गैस बंद कर देले भी तावा हमर गरम अछि एवं अदा एथिरे हल्का सेकी होई जिवो। आपण अदा को दुई पार्श्वरु एमिति भाबे सेकी नियंतु। एबे बंधुगण अदा हमर भलो भाबे दुई पार्श्वरु सेकी होई गला। एबे आपण एहाको एक पात्र को काढी नियंतु। बंधुगण आमे अदा गोलमरीच एवं लवंग को भलो भाबे भाजी नेले। एबे जानिबा नेक्स्ट प्रोसेस विषय रे। एबे आपण प्रथमे लवंग एवं गोलमरीच को कुटी नियंतु। कुटी एहार गुंड प्रस्तुत करंतु। देखंतु बंधुगण मु लवंग एवं गोलमरीच को कुटी एहार गुंड प्रस्तुत करि देली। एबे बंधुगण ठीक सेही परी आपण अदा को मध्य छेची नियंतु। देखंतु बंधुगण मु अदा को मध्य छेची नेली। एबे आपण एहाको एक पात्र को काढी नियंतु। देखंतु बंधुगण एबे हमर उपचार ऑलमोस्ट प्रस्तुत होई सारिछि। एबे जानिबा आपण एहार सेवन आपणको काश भली समस्या को दूर करिया पय किपरि करिवे। प्रथमे आपण एक बाउल नियंतु। बंधुगण एठारे ध्यान पूर्वक सुनंतु 6 मासरो आरंभ करी 1 वर्ष उपरर शिशु मानकर काशजनित समस्या को दूर करिया पय जदि आपण एही उपचार रो प्रयोग करूथांती तेबे आपण एही गोलमरीच एवं लवंग गुंडर मात्र चिमुटाए नियंतु। चिमुटाए एक पात्र को नियंतु। एबे आपण सेथिरे आधा चामच महू मिसांतु एवं एहाको भलसे मिक्स करि दियंतु। बंधुगण एही कथार ध्यान रखिबे जदि आपण छोट पिला माननकु एहार सेवन कराउछंती 6 मास किंबा 1 वर्षरु चतुर्थ शिशु माननकु जदि आपण एहार सेवन कराउछंती तेबे लवंग एवं गोलमरीच गुंडर केवल चिमुटाई नियंतु एवं सेथिरे आधा चामच महू मिसाई आपण एहाकु छोट शिशु माननकु चटेई दियंतु। एहाकु चटेई सारला परे आपण ताकु उषुम पानी पीई परिबे। केवल थरे एहार सेवन करिबा द्वारा देखिबे भयंकर काशजनित समस्या सांगे सांगे दूर होई जिवो। जदि बड़ लोक माने काश भली समस्या को दूर करिया पय चाहुछंती बड़ लोक कहिले 20 वर्ष आरंभ करी 80-90 वर्ष वयस्क पर्यंत समस्ते एहार सेवन करी काशजनित समस्या को दूर करि परिबे। सेमाने एही गुंडरू आधा चामच नियंतु। प्रथमे आपण
गोलमरीच एवं लवंग गुंडर अधा चामच नियंतु एवं सेथिरे आपण ए पूर्वर प्रस्तुत करी रखिथिबा अदा छेचार 5 रु 10 बुंदा एथिरे मिसांतु। एबे आपण एथिरे 1 चामच मह मिसाई एहाको भलसे मिक्स कर दियंतु। बंधुगण भयंकर रु भयंकर काश केवल एहार थरे मात्र सेवन द्वारा दूर होता है। निहाती आपण एहार प्रयोग करंतु देखिबे जेते भी पुराना काश होइथाउ एहार सेवन द्वारा दूर हो जिवो। बंधुगण काश जनित समस्या को दूर करने सहित यह आपणकर थंडा भली समस्या को मध्य दूर करिथाय। जदि आपनको अत्यधिक थंडा हो जाइछि तेबे एहार सेवन आपण निहाती करंतु। एही उपचारर केवल थरे मात्र सेवन करने द्वारा देखिबे आपनको थंडा काश जनित समस्या आपनको बहुत शीघ्र आराम मिलिबो एवं काशरु आपनको इंस्टेंट रिलीफ मिलिबो। तेबे बंधुगण काश जनित समस्या को दूर करिया पई आपण एही उपचार को बने एहार सेवन करंतु एवं आपनको कोन रिजल्ट मिलिला मते कमेंट करी निहाती जणांतु। जदि आज वीडियोटी आपको टिके भल लगी तेज गोटे लाइक करूँ एवं एमती प्रकार वीडियो देखा आम चैनल को सब्सक्राइब करूँ। तेबे बंधुगण आज एतिकी पुणी देखा एक नूतन सुंदर अध्याय सह। धन्यवाद।